सर मेरा नाम मनिंदर सिंह है। मनविंदर सिंह। तो आप कौन किन में करते हो, कौन कौन सी चीज़ें देते हो? मैं सर सारी रोस्टेड आइटम है मेरे पास, रोल आइटम है, ग्रेवी आइटम है और फ्राई भी अब चालू कर रहा हूँ सर्दियों में। फ्राई भी चालू करोगे? और अपना फ्रोज़न आइटम है उसके अलावा। तो भाई बताओ, फ्राई नहीं है और अभी के लिए तो हेल्थ कॉन्शियस है, लेकिन फ्राई अभी चालू करेंगे? बिल्कुल बिल्कुल सर। तो आपके पास कौन कौन से आइटम होंगे, एक बार बताओ। अभी तो मेरे पास रोस्टेड अवेलेबल है, उसके अलावा ग्रेवी अवेलेबल है और रोल आइटम अवेलेबल है। रोल्स भी हैं जी। तो एक बार नाम बताओ, कौन कौन सी चीज़ें हैं आपके पास? नाम मेरे पास सर अपना तंदूरी चिकन है, अफगानी चिकन है, अपना मलाई टिक्का है, चिकन टिक्का है, रोल है, चिकन सीख रोल, मटन सीख रोल, विंग्स, टंगड़ी, सारी आइटमें हैं। उसके अलावा रोल हो गए, फिर ग्रेवी में तवा चिकन हो गया, कढ़ाई चिकन हो गया, चिल्ली चिकन हो गया। तो क्या, जैसे हमने आपको वेजिटेरियन की जन्नत दिखाई थी, ये जगह चिकन की जन्नत है। और यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं कि आगे किसके हिसाब से चीज़ें बनती हैं। हमने तंदूरी चिकन और एक सीख रोल ऑर्डर करा है, एक बार दिखाते हैं आपको वो कैसे बनता है। तो भाई अब हमारा रेडी होने वाला है, प्याज कट रहे हैं, सब हो चुका है। अब पहले मसाला तैयार करेंगे। ये इधर हमारा तंदूरी चिकन बन रहा है और इधर ये इतने ग्रेवी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं। और भाई तुम्हारा हेयर स्टाइल बहुत बढ़िया है। बन रही है भाई ग्रेवी, क्रीम वगैरह अच्छी तरह डल चुकी है। लोग हैं हमारे अब ये हमारे रोल्स हैं, सीख रोल, वो भी अब तैयार हो चुके हैं। ये अब पहले पैक होंगे, उसके बाद फिर ये फिर से ग्रिल होंगे, फिर हम ही मिलेंगे खाने के लिए। और भाई यहाँ पे सबर का फल मीठा तो बिल्कुल नहीं होता, नॉनवेज होता है। अभी एक और बार फिर ग्रिल होंगे, उनसे इनका स्वाद और बढ़िया हो जाएगा। ये फिर से ग्रिल होने गए। भाई इसमें बटर वगैरह अच्छी तरह लग रहा है, बटर वगैरह अच्छी तरह लगे जा रहा है। इस पर बटर का भी अलग से स्वाद आएगा। लुक में देखो कितना बढ़िया लग रहे हैं दोनों चीज़ें हमारी। दोनों लेयर्स पे भर भर के बटर, हर चीज़। अभी हमारे रोल तैयार हो चुके हैं, कट रहे हैं।
और भाई ये डेकोरेशन हो रही है इसमें, कितनी बढ़िया लग रही है। देखो भाई स्मेल तो बहुत अच्छी आ रही है इसकी। अब टेस्ट करके देखते हैं कितना बढ़िया लगेगा। गरम गरम खाते हैं ना। अब ये भी हमारा तैयार हो रहा है, कट रहा है अच्छी तरह से। देखने से लग रहा है कितने बढ़िया तरीके से पका है ये। अब इसकी क्रीम जो हमने बनवाई थी अब वो तैयार हो रही है अच्छी तरह से, बढ़िया मसाले वाली, जो इसका स्वाद है और निखारेगी। अब अपन आएंगे ये प्लेट में। बहुत अच्छी तरह पके हुए लग रहे हैं, बिल्कुल बढ़िया। भाई ये भी अच्छी तरह हो चुके हैं। अब इसको भी टेस्ट करके देखेंगे, दोनों साथ में करेंगे। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. करके देखेंगे हमारा ये दोनों जो कितनी बढ़िया लग रही हैं। एक बार टेस्ट करके देखेंगे पहले इसको। बिल्कुल बहुत बढ़िया, लाजवाब। अब अगला वो खाने से पहले भाई अंदर की फीलिंग देख लो, पूरी क्रीम से लथपथ हुई पड़ी है ये। ट्राई करते हैं इसको भी। भाई इससे बेहतर टेस्ट इसका है, बहुत बढ़िया लगा, बहुत बढ़िया, मज़े आ गए जी। टेस्ट बहुत बढ़िया, बहुत लाजवाब लगा मुझे, बहुत ही गजब, मज़े आ गए। सर बिल्कुल थैंक यू इस चीज़ के लिए। ऐसा ही रहेगा। हाँ जी, टेस्ट ऐसा ही रहेगा हमारा, जैसे पहले चलता आ रहा था 1975 से, और आज भी वही चीज़ चल रही है। हाँ, जब से मैंने खाना फिर शुरू करा कम से कम 3 साल हो गए हैं मेरे को पाजी से खाते हुए। मुझे जाना ना पहले टेस्ट कॉम्प्रोमाइज़ था ना अब है, बिल्कुल सेम टेस्ट 3 साल से तो बिल्कुल सेम रहा है लगभग। भाई आगे आगे भी बढ़िया रहेगा टेस्ट। सर बिल्कुल बहुत बढ़िया रहेगा, और हो सकेगा और बढ़िया करूँगा। तो अंकल जी आपने वैसे शुरुआत कहाँ से करी थी? शुरुआत से मैं सोच रहा हूँ, आपने शुरुआत कहाँ से करी है? सर मेरे दादाजी ने पहले रेडी लगाते थे प्याऊ के अंदर। अच्छा। फिर प्याऊ से उन्होंने एक ये दुकान खरीदी थी, फिर साथ वाली दुकान भी ली। ये 2 दुकानें थी, ये 2 दुकानों को मैंने एक करा। मतलब 2 दुकानों को एक करा है पाजी ने अपनी मेहनत से पूरी। तो पाजी एक बार यहाँ की लोकेशन बता दो व्यूअर्स को सबको। सर ये बिल्कुल गुलाबी बाग थाने के सामने सरदार जी के नाम से वैसे यहाँ पे सारे जानते हैं। हाँ जी। थाने के सामने चिकन वाले सरदार जी, सब यही इसी नाम से जानते हैं। पिशोरी हमारा जो बैकवर्ड है, पिशोरी के वो जो पिशोर के हैं वो जानते हैं ऐसे पिशोरी चिकन। अच्छा, जो हमारा बैकवर्ड है। तो भाई यहाँ पे आसपास में पूछ लेना, यहाँ पे आसपास में पूछ लेना, बहुत बढ़िया लगेगा। और यहाँ पे जिससे ही पूछोगे पाजी यहाँ पे बड़े फेमस है, यहाँ पे एकदम यहाँ आपको लोकेशन बता देंगे। एक भाई प्राइस वगैरह इन सबके बारे में ही पूछ लेते हैं। तो भैया एक बार इन सबके प्राइस क्या क्या है? सर प्राइस अपना तंदूरी चिकन है वो 170 रुपये का हाफ है, फुल 340 का है। अच्छा। ऐसी अफगानी है 190, फुल 380। रोल है 120 रुपये प्लेट है रोल की। रोल तो मेरे बहुत ज़्यादा फेमस है यहाँ पे। तो भाई हमारे व्यूअर्स को कितने पैसे लाएंगे जिनको उनका पेट भर के आराम से जाए? पहले भाई मेन्यू कार्ड एक बार देख लो पाजी का पूरा। तो पाजी यहाँ पे कितने व्यूअर्स जो हमारे कितने पैसे लाएं कि उनका पूरा पेट भर के जाए? सर बहुत आराम से एक बंदे का मेरे 120 रुपये के ये रोल खा लेंगे ना, उसी में इनका इतना हो जाएगा कि आगे कुछ खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन्हें। भाई बताओ 120 रुपये में बंदा पेट भर के जा सकता है, वो भी चिकन खा के। इतने हैवी हो जाएंगे उनकी और इच्छा ही नहीं करेगी खाने। हाँ, वो चुके 2 बंदों ने 2 चीज़ें खाई हैं, उसमें ऐसा लग रहा है कि कल सुबह का नाश्ता भी नहीं कर पाएंगे, इतना ज़्यादा पेट भर चुका है हमारा। तो पाजी आप स्विगी जोमेटो इन सब पे भी हो या फिर? सर बिल्कुल मैं स्विगी जोमेटो दोनों पे ही हूँ। किशोरी चिकन गुलाबी बाग के नाम से ही है, स्विगी और जोमेटो में। कमला नगर का वार्ड पड़ जाता है सर, कमला नगर से पड़ जाता है। तो भाई ये यहाँ स्विगी वगैरह इन सब का लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में, पाजी का नंबर भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, और यहाँ का जो एड्रेस है वो भी सारे डिस्क्रिप्शन में होगा, जरूर चेक कर लेना हमारे डिस्क्रिप्शन में। इनकेस किसी को नंबर भी प्रोवाइड या नंबर चाहिए तो गूगल पे किशोरी चिकन गुलाबी बाग लिखोगे, मेरा पूरा बायोडाटा सारा कुछ आ जाएगा। पाजी गूगल पे भी अपना अकाउंट उन्होंने बना रखा है पूरा अच्छी तरह से, पूरा अपना पेज है।
गूगल पे किशोरी चिकन के नाम। तो भाई उनका पेज भी जरूर देखना, जरूर यहाँ पे विजिट करना, मेरी तरफ से फुल टू फुल स्टार्स हैं, बहुत बढ़िया लगा मेरे को इनका। हमने देखा, अब आपको बहुत बेहतरीन जगह पे लेकर गए, ऐसी जगह आपने कभी नहीं देखी होगी और ऐसी चीज़ जैसी चिकन आपने कभी नहीं खाया होगा और इतने लो प्राइस पे। जैसा पाजी ने हमें बताया 120 रुपये में एक बंदे का पेट भर सकता है, तो तुम और कितना खाओगे 120 रुपये में। और ज़्यादा अगर कोई हेल्दी बंदा भी मेरी तरह कोई हेल्दी भी होगा तो वो 200 रुपये में भाई पूरा पेट भर सकता है। यहाँ तक कि जब मैंने अपना 120 रुपये वाले रोल लिए थे दो, तो मेरे दो में पूरा पेट भर गया। भाई तुम ज़्यादा से ज़्यादा 200 रुपये में खा लोगे, जो तुम्हें 700 रुपये में जो चीज़ें हैं वो तुम 200 रुपये में बहुत आराम से उनमें पेट भर सकते हो अपना, बहुत आराम से। और जो सारे लिंक जो इनका पाजी ने सब बताया वो सारा हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। एक बार जो हमने जो आपको मेन्यू कार्ड दिखाया था उसका भी एक बार एसेस ले लेना, बहुत काम आएगा आपको भी ये सब देखने में, सामान देखने में। और पाजी को अगर कुछ और भी चीज़ें चाहिए हो तो पाजी को कॉल कर लेना। और ये वैसे होम डिलीवरी देते नहीं देते एक बार पूछ लेंगे इनसे भी, हम आपको बता देंगे डिस्क्रिप्शन में, वो भी लिख देंगे। और स्विगी जोमेटो से भी ऑर्डर इनके साथ करना और यहाँ पे विजिट जरूर करना। हमारा चैनल लाजवाब व्लॉग लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब भी करना। इतने में स्टे ट्यून, बाय बाय।